Good morning, friends. First of all, very sorry for yesterday not giving you the videos, but I was not feeling well. So today, no problem. Today again we will be solving some problems, and solving those problems we will try to take the revision. So I hope you all are here listening me. One by one you also solve in your notebook by pausing the video, and if you are tired of the videos, then you may see the video later also, but try to see it on time, because you are provided with the work which is of that day only. Limited work is given to you, not a big work is given to you. So try to complete the work on time. That will help you to manage your work without any tension. Okay, so let's start with the problem. First problem is a capacitor of C1 4 microfarad is connected in series with another capacitor C2 1 microfarad. Series connection has done. The combination is connected across a DC source of 200 volt. Now the combination is connected across the DC source of 200 volt. Now the ratio of potential across C1 and C2 is asked. Now for the ratio of potentials, you are knowing when they are connected in series, this will be my V1 and this will be my V2. Are you getting my point? This will be V1 and this will be V2. Now what will happen is that Q total, first you have to calculate. Total charge calculate karke lena hai. उतना ही चार्ज इधर रहेगा, उतना ही चार्ज इधर रहेगा, क्योंकि पोटेंशियल मैंने डिस्ट्रीब्यूट किया है, तो चार्ज विल बी सेम. तो क्यू टोटल कैसे आएगा? सी इक्विवेलेंट इनटू वी. तो अभी सी इक्विवेलेंट कितना आएगा? सी इक्विवेलेंट विल बी कमिंग 4 × 1 / 4 + 1, सो 4/5 माइक्रोफेरेड आएगा सी इक्विवेलेंट. तो मेरा क्यू कितना हो जाएगा? क्यू हो जाएगा 4/5 × 200. So 160 microcoulomb will be the charge on each capacitor. 160 microcoulomb will be the charge on each capacitor. Now see ratio of potentials. Okay, let V1 be the potential at C1 and V2 at C2. V1 will be Q is equal to CV. So V is equal to Q upon C. So Q upon C1, that is 160 upon 4. So 40 volt, and V2 will be 1 micro. It is micro, so I have not taken, because it is in micro and it is also in microfarad, so there is no problem. And Q upon C2, Q is 160 upon 1, that is 160 volt. So aapko dono bhi mil gaya. Okay, so now what they are asking is the ratio. Okay, the ratio of potentials across C2 to C1 pucha hai unhone, to kuch problem nahi. V2 upon V1 nikalte hai, 160 upon 40, so 4 the same, so ratio will come 4:1. That's your answer. Try to solve that and we'll go for next one. Now let's go for next problem. Figure shows the electric field lines or electric lines of force emerging from a charged body. If the electric field line A and B are E and EB respectively, and if the distance between A and B is R, then there are options which is greater, which is lesser, or what is the distance, what is the relation between them. So it is actually not the question from electrostatic 1, actually from 2. But it is very important, so I thought it is good to take the problem, because
what happened in between, you may find that some problems are repeated. I also may not recall na how many problems, which problems I have taken. I do have the data, but sometimes they may come as a repeated. So it is better that again we will see that, again we will try to solve it with the practice. This problem is not repeated, but sometimes the problem may be repeated, or it may happen that I have given you in the solving sheet, and that sheet solving, that problem was there at that time, and I have solved that right now. That will be your benefit only. You can cross check that. Already some student, they are asking me when they are having some problem, they are sending the pic. So that is not a big big issue. Okay, so now we'll go for that. Okay, now उन्होंने option दिया आपको EA greater than EB, EA less than EB, EA is equal to EB upon R and EA is equal to EB upon R square. तो पहले electric field के लिए मैंने आपको बोला था क्या होता है, आपने अगर एक positive charge लिया तो field lines कैसे कहते हैं, crowd करते हैं ना, center पे crowd करते हैं, they get crowded at the center. तो यहाँ पे मैंने क्या बताया था, सिंपल है, E is equal to F upon Q. My F is proportional to 1 by R square. If the charge Q is constant, यहाँ पे charge दिया रहता है, ठीक है, मतलब यहाँ पे आपको एक चार्ज पकड़ने का है, उसका सोर्स चार्ज, यहाँ पे रखो सोर्स चार्ज. अगर नहीं समझा तो बाद में मुझे पूछो, यहाँ पे सोर्स चार्ज रखो. तो अभी E will be inversely proportional to square of the distance. So inverse square relationship E will be maintaining with that. तो बेटा अब ये inverse square relationship maintain करना होगा तो आपको ठीक से पता चलता है, wherever the field lines are crowded, the region contains more electric field, and wherever they are scattered, that region contains less electric field. तो यहाँ पे at A field lines are more crowded than at B. B से ज्यादा A को field line ज्यादा crowd करके, therefore electric field at A will be greater than electric field at B. This is the answer. Let me check the answer. It will be correct only, no problem. A will be greater than EB. That's correct. Fine. Okay. So you do that. We'll go for the next one. Two spheres A and B of radius small a and small b are at same electric potential. So potential of A is equal to potential of B. The ratio of the surface charge densities of A and B is, ek minute beta, there is a problem in the option, huh? Because I think I have given अलग सा question दिया है, उसको option अलग दिया है मैंने, हाँ बेटा, तो आप उसका वो question का answer को हटा दो, question के answer को हटाओ, खाली आपका जो answer है तो दो वो निकालो. Are you getting my point? क्या करना है आपको, ये जो A B C D ये जो लिखा है वो options actually अलग questions के, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे पूछा है ना, मैंने गलती से वो लिखा होगा थोड़ा, आज भी थोड़ा सा आई एम नॉट फीलिंग वेल, सो माई माइंड ऑल्सो हियर एंड देयर इट इज मूविंग, इट्स ओके. तो जल्दबाजी में मैं वो लिखा होगा उधर बुक में, देख के वो निकालता हूँ ना क्वेश्चंस वगैरह, तो ये हुआ है. तो आप क्या करो, मैं थोड़ा एक पॉज करता हूँ वीडियो, ये इसको प्रिपेयर करता हूँ, ये बंद करके इसका ये देखता हूँ, ऑप्शंस देखता हूँ और आपको बताता हूँ दो मिनट में. सो फ्रेंड्स बन गया वो, एक्चुअली उसका ऑप्शन अलग था, ऑप्शंस लिख के लो. ओके, ऑप्शंस आप लिख के लो, ऑप्शंस विल बी ए बाय बी
b by a, a square by b square, and b square by a square. तो भी आपको क्या दिया है, उनका रेडियस दिया है ना, आर एट सेम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल. तो स्क्वायर का इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फॉर्मूला इन द फॉर्म ऑफ उसका रेडियस, अगर आपने डिस्ट्रीब्यूट करके उसको उसको उस फॉर्मेट में डाला, तो आपको ये फॉर्मूला याद रखो. इसके लिए आप लिख सकते हो सिग्मा ए, इसका सरफेस चार्ज डेंसिटी, इन टू इसका रेडियस अपॉन एप्सिलॉन नॉट. दिस इज इम्पॉर्टेंट, ये थोड़ा आपके पास करके लीजिए. ये शॉर्टकट है इसका, सिग्मा बी अपॉन एप्सिलॉन नॉट, एप्सिलॉन नॉट एप्सिलॉन नॉट कट हो जाएगा. सिग्मा ए अपॉन सिग्मा बी विल बी बी अपॉन ए. ओके, इसका बेसिक कैसे आइडिया, सिग्मा आप अगर निकालते हो, सिग्मा इज इक्वल टू चार्ज पर यूनिट एरिया, बराबर. तो सिग्मा इंटू ए विल बी चार्ज एंड एरिया 4πr² दैट विल बी चार्ज. तो चार्ज कितना बन जाएगा, 4πr² सिग्मा. तो फॉर पोटेंशियल v इज इक्वल टू क्यू अपॉन 4πε₀, इसका डेरिवेशन भी बता रहा हूँ आपको, मतलब आपको ध्यान में रहे. अभी q की जगह आप क्या लिख सकते हो, 4πr² सिग्मा अपॉन 4πε₀. तो ये ε₀ हट जाएगा, बराबर. और ये कितना मिला आपको, वो r भी लिखेंगे इधर, एक r कट जाएगा, एक r बचेगा. तो अभी अपने टर्म में पहले वाले के लिए इसको मैं 1 लिखता हूँ, क्यू ए कैसे बन जाएगा, 4πε₀, इसका रेडियस कितना है, ए स्क्वेयर इंटू सिग्मा ए. क्यू बी कितना बन जाएगा, 4πε₀ बी स्क्वेयर सिग्मा बी. तो अभी वी ए कितना बन जाएगा, वी ए ये इसके चलते कितना बन जाएगा, क्यू क्यू ए अपॉन 4πε₀ ए. वी बी कितना बन जाएगा, क्यू बी अपॉन 4πε₀ बी. तो अभी क्यू क्यू ए और क्यू बी के वैल्यू इधर डाला तो आपको ये मिल जाएगा. क्यू ए और क्यू बी का वैल्यू डालने के बाद यू विल गेट दिस, और बाय गेटिंग दिस यू मे सॉल्व दैट. ओके, एक बार फिर बता दें आपको, ये सिग्मा इज इक्वल टू क्यू अपॉन ए, चार्ज पर यूनिट एरिया. तो क्यू विल बी सिग्मा ए, ए की जगह 4πr² डालो, सिग्मा इंटू 4πr² दैट विल बी टोटल चार्ज. सो 4πr² सिग्मा दैट विल बी देन वी कैन बी कैलकुलेट क्यू अपॉन 4πε₀ आर. तो उससे आपको रिलेशन क्या मिलता है, सिग्मा ए इंटू ए अपॉन ε₀ डायरेक्टली यूज कर सकते हैं, इसलिए मैंने इसको इम्पोर्टेंट रखा. ये कैसे आता है, ये इधर दिखा है, और क्या एक्चुअली करना है ये इधर दिखा है. एक्चुअल प्रॉब्लम इतना ही आपको सॉल्व करना है, लेकिन ये मालूम होना चाहिए आपको, अगर ये मालूम है तो जल्द जल्द प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हो. ओके, नाउ वी विल गो फॉर द नेक्स्ट वन, विच ऑप्शंस आर गिवन. ऑप्शन दिया ना आपको, उसका क्वेश्चन दिया नहीं है, तो बेटा क्वेश्चन लिख के लो जरा, मैं आपको डिक्टेट करता हूँ, थोड़ा बीच में रुकता हूँ, आप लिख के लो, नहीं तो मैं बोर्ड पे क्वेश्चन लिखता हूँ, दैट विल ऑल्सो बी बेटर. ओके, पॉइंट चार्ज Q1 इज इक्वल टू 2 माइक्रोकुलम, Q2 इज इक्वल टू -1 माइक्रोकुलम आर केप्ट एट पॉइंट्स x = 0 एंड x = 6 रिस्पेक्टिवली. इलेक्ट्रिक पोटेंशियल will be 0 at points. Points तो option में आपको दिया है, जो x = 2, x = 9, x1, x = 5, ये आपको दिया है.
let me repeat the question. Read it once again. Point charge Q1 is equal to 2 microcoulomb and Q2 is equal to minus 1 microcoulomb are kept at points x is equal to 0 and x is equal to 6 respectively. Electric potential will be 0 at points. तो कैसे सॉल्व करना देखते हैं. उसके लिए हम एक छोटा सा डायग्राम बनाते हैं. वो x इज इक्वल टू जीरो को हम q1 टू माइक्रोकूलम, इसके बाद में x इज इक्वल टू सिक्स को माइनस वन माइक्रोकूलम. ओके, और ओके, तो यहां पे आपको दो पॉइंट ऐसे चूज करना है वहां पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जीरो होना चाहिए. ओके, तो एक पॉइंट मैं यहां कंसीडर करता हूं पी, एक पॉइंट क्यू यहां कंसीडर करता हूं. इस डिस्टेंस को बोलता हूं मैं ए और इस डिस्टेंस को बोलता हूं मैं बी. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? ओके, अभी ये टू माइक्रोकूलम है, ये माइनस वन माइक्रोकूलम है, मतलब एक प्लस चार्ज है एक माइनस चार्ज है, तो कहीं पे भी तो पोटेंशियल जीरो आ सकता है. तो उसके लिए क्या किया, एक इनसाइड लिया पॉइंट, एक आउटसाइड लिया. अभी अगर ये इनसाइड है तो इसका ये डिस्टेंस कितना है, ये डिस्टेंस सिक्स है, ये सिक्स है, हाँ ये जीरो है, ये सिक्स है, तो ये हो जाएगा सिक्स माइनस ए और ये बन जाएगा ए. इसके लिए क्या हो जाएगा, सिक्स प्लस बी और बी मतलब क्या है, पी पॉइंट पहले चार्ज से कितने डिस्टेंस पे है, सिक्स माइनस ए, दूसरे चार्ज पे ए डिस्टेंस पे. ये चार्ज यहाँ पे जो है ये पॉइंट क्यू, उस पॉइंट को क्यू तो पहले चार्ज से सिक्स प्लस बी और दूसरे चार्ज से बी. तो आपको केस वन फॉर पी कैसे करोगे, पोटेंशियल जीरो करना है. पोटेंशियल जीरो करना है मतलब वी ए प्लस वी बी विल बी जीरो, टोटल पोटेंशियल जीरो. तो अभी वी ए तो के बाहर निकलता हूँ मैं, हाँ इसको मैं पॉइंट चार्ज रख दिया, तो टू इंटू टेन रेस टू माइनस सिक्स अपॉन सिक्स माइनस ए प्लस माइनस वन इंटू टेन रेस टू माइनस सिक्स अपॉन ए विल बी जीरो. और केस सेकंड में क्या करोगे आप, केस सेकंड में डायरेक्टली फॉर क्यू लिखोगे, के बाहर निकल आपने, टू इंटू टेन रेस टू माइनस सिक्स अपॉन सिक्स प्लस बी प्लस माइनस वन इंटू टेन रेस टू माइनस सिक्स अपॉन बी. तो यहां सॉल्व करके आपको ए का वैल्यू मिलेगा, यहां सॉल्व करके आपको बी का वैल्यू मिलेगा, और ए और बी का वैल्यू मिलने के बाद आपको एक्स मालूम है. अगर ए का वैल्यू मिल गया तो आप सिक्स माइनस ए जो कितना है, हाँ इधर ए का वैल्यू आपको समझो मिलता है टू मिलता है, एक्चुअली मैं निकाला है इसको, तो सिक्स माइनस टू ये आएगा फोर, तो आपका ऑप्शन में भी है वो फोर आएगा. वैसे यहाँ बी का करो, बी का सिक्स प्लस बी ना, तो बी सिक्स आएगा और उसका सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व आएगा, तो ये आएगा सिक्स. तो एक्स इज इक्वल टू फोर प्लस टू ये आएगा सिक्स, ओ सॉरी x इज इक्वल टू सिक्स माइनस टू फोर आएगा, और इधर x इज इक्वल टू सिक्स प्लस सिक्स ये आपका ट्वेल्व आएगा. ओके, लिख लो इसको बेटा, बाद में देखते हैं. ओके, अगले प्रॉब्लम को जाते हैं, उसके बाद दूसरा वीडियो करेंगे. Now next problem, actual problem number 4. A charge of 5 coulomb experiences a force of 5000 newton when it is kept in a uniform electric field.
व्हाट इज द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन टू पॉइंट्स सेपरेटेड बाय अ डिस्टेंस 1 सेकंड. ये भी प्रॉब्लम मैंने लगता है शायद सॉल्व किया है. ठीक है, ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड में चार्ज रखा है 5 कूलम का. ओके, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है तो एक्सपीरियंस करता है फोर्स ऑफ 5000 न्यूटन एफ इलेक्ट्रिक. ओके, व्हाट इज द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द टू पॉइंट्स सेपरेटेड बाय डिस्टेंस 1 सेंटीमीटर. ओके, तो यहां पे उन्होंने पूछा है पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द टू पॉइंट सेपरेटेड हाउ मच डिस्टेंस 1 सेंटीमीटर. तो डी दिया है 1 सेंटीमीटर, दैट इज 10^-2 मीटर, एंड वी निकालने के लिए बोला है. तो पहले तो आता है अपना वी का फॉर्मूला क्या बनता है, E is equal to V by D. Therefore, V can be written as E into D. Especially, V will be written as E into D. और क्या करना है आपको? और electric field E is equal to F upon Q. तो force दिया है आपको. कितना दिया है? 5000 upon 5. So, ये directly बन जाएगा 1000 न्यूटन पर कूलम. और इलेक्ट्रिक का वैल्यू इधर डाला, सो वी कितना आएगा आपका, एकदम सिंपल है अभी, 1000 × 10^-2. तो ये 2 जीरो हट जाएगा, सो वी आएगा 10 वोल्ट्स. आपका आंसर आएगा 10 वोल्ट, ऑप्शन नंबर ए आएगा आपका. यहाँ पे ए पे है दिया. गेटिंग माय पॉइंट? इसको जेड से कर डालो, बाद में दूसरा प्रॉब्लम देख लेते हैं. ओके, प्रॉब्लम नंबर 5 जो आपको दिया है वो मत करो अभी. एक्चुअली उसमें थोड़ा सा उसमें भी थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, मतलब मेरा नहीं हुआ है मिस्टेक, मैंने बुक में जिस बुक से लिया है ना उस बुक में मेरे को थोड़ा लगता है कुछ तो उन्होंने मिस्टेक किया है. मतलब उसका वैल्यू देने के लिए मतलब जो ग्राफ वगैरह निकाला है ना उन्होंने, कुछ ऐसा ग्राफ निकाला ना, ऐसा है बाद में एक ऐसा दिया है बाद में ऐसा के ऐसा, कुछ तो मुझे गड़बड़ लग रहा है. और बाद में ऐसा दे के ऐसा दिया, इधर 2 लिखा है, इधर किधर तो 1 लिखा है, इधर 2 लिखा है, उधर 3 लिखा है. एंड पोटेंशियल, हाँ तो उसका आंसर है 3. आंसर लेट मी टेल यू, 3 एट पॉइंट 3 दैट विल बी देयर, बट आई एम नॉट गेटिंग व्हाई दे आर गिविंग लाइक दैट. ओके, सो आई विल वर्क ऑन दैट. ओके, आई डायरेक्टली चूज द प्रॉब्लम्स ना, I don't solve them and then make the video. I directly take the problems, and sometimes the problems are challenging. Means something. Actually, it is like that. This 1 and 2, they are along the line. 1 and 2, they are along that line. Okay. तो उधर non-zero potential मिलेगा और 3 उसको shift हुआ है उस time पे. तो electric potential नहीं बोले, electric field कहाँ पे zero होगा वो बोले. तो उसका answer आता है 3. We will discuss it later. Once I have taken that answer properly, I will solve and I will give you. Okay? Thanks a lot. We'll see in the next video.